कुदरती तौर पर नहीं डूबने वाले बड़े बड़े हिप्पो हरियाली को चीरकर दूसरे जीवों के लिए पानी के अंदर लंबे रास्ते बना देते हैं। ये अफ्रीका के सबसे खतरनाक स्तनधारी जीवों में से एक हैं और हमेशा अपने इलाके की हिफाजत के लिए मरने मारने को तैयार रहते हैं। इस बड़े नर के पास ओकावैंगो का ये बेहतरीन इलाका है। देखने में ये भले ही गोल मटोल हो, लेकिन इससे दूर रहना ही अच्छा है। ये घुसपैठिया नर है। ये मुंह खोलकर जता रहा है कि इस इलाके पर ये कब्जा करना चाहता है।